खबर जो निष्पक्ष है, खबर जो निडर है, खबर जो उठाती है आपकी आवाज, खबर 7C, खबर जो सच है। विशाल मंडल के साथ खबर 7C न्यूज चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आइए ले चलते हैं उत्तराखंड की कुछ खास खबरों की और दिखाते हैं उत्तराखंड से तरसेम सिंह तोमर की यह रिपोर्ट। आपको बता दें कि उत्तराखंड देहरादून जिले के औद्योगिक क्षेत्र सेलाकुई में एनडीआरएफ, एसडीआरएफ, लोकल पुलिस प्रशासन व अन्य कई विभागों, स्थानीय सहयोगी कार्मिकों व रेकी विभागों ने मिलकर किया मॉक ड्रिल। इस मॉक ड्रिल का मुख्य उद्देश्य था कि उत्तराखंड के औद्योगिक क्षेत्र सेलाकुई में लिंडे गैस प्लांट का अन्य औद्योगिक प्लांटों से कभी भी संभावित गैस रिसाव हो सकती है। इसी संभावित खतरे से निपटने के लिए संबंधित विभागों द्वारा मॉक ड्रिल की एक्सरसाइज की गई। इस एक्सरसाइज में लिंडे गैस प्लांट कंपनी के लगभग 20 श्रमिक कर्मचारी फंसे हुए दिखाए गए, जिनको रेस्क्यू करके निकट देहरादून के हाई सेंटर अस्पताल में रेफर किया गया। गैस रिसाव के चलते 7 लोगों को प्रभावित होते हुए दिखाया गया। जब इस अभ्यास में कौन कौन से विभाग इसमें सम्मिलित थे? इसमें हमारी तहसील स्तर की जो एक इंसिडेंट रिस्पांस टीम होती है IIT उसमें कहते हैं, तो उसमें सभी विभागों को अलग अलग दायित्व दिए गए थे। तो वो थे, साथ में हमारी फोर्सेस से NDRF आई थी, वो अपने इक्विपमेंट्स लेके, और आर्मी के लोग आए थे, पुलिस के लोग थे, राजस्व के लोग थे, बाकी फायर सर्विस थी। तो जो रेस्क्यू वाले टीम थी तो उनमें थे। थैंक यू। मेरा नाम अमित कुमार है सर। अमित कुमार जी किस पद पे हैं? मैं लिंडे इंडिया लिमिटेड में सीनियर इंजीनियर के पद पर कार्यरत हूँ। तो आपकी कंपनी क्या बनाती है, कौन सी गैस? यहाँ पे हमारी 3 गैसें बनती हैं, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और आर्गन। अच्छा, जो आज फायर अग्निशमन जो विभाग ने जो है कई विभागों ने मिलकर मॉक ड्रिल किया है यहाँ पे, क्या कहेंगे इसके बारे में? सर एक्चुअली ये किसी बड़ी दुर्घटना से बचने के लिए एक ये जागरूकता अभियान के तहत ये कार्य हुआ है कि हम आगे को किसी ऐसी घटना ना घटित हो उसके लिए पहले से ही तैयार रहें। हमको क्या क्या करना है, क्या क्या नहीं करना है। किस प्रकार के गुर सिखाए गए आपको इसमें आज? इसमें हमको अगर कहीं गैस का रिसाव होता है, कहीं फायर होती है, उसके तहत उस दौरान आपको कैसे कैसे कार्य करना है, ये सब चीज़ों के लिए अलर्ट किया गया है। जो ये नाइट्रोजन और जो ऑक्सीजन का जो मिश्रण जो सिलेंडरों में भरी हुई है, इससे कितना नुकसान हो सकता है, कितना दायरा होता है इसका? ये हमारी एक स्टडी होती है, हजार्ड आइडेंटिफिकेशन। इसमें हम लोगों ने जितनी कैपेसिटी हमारे पास स्टोर होगी उस हिसाब से दूरी तय की जाती है। वो हमारे टैंक के लेवल पे उस टाइम पे डिपेंड करता है, लेकिन हमें कंपनी के रेडियस में 200 मीटर के आसपास लगभग जितनी भी कंपनियां, घर मौजूद हैं, उन सबको अलर्ट करना पड़ता है अगर कोई घटना हमारे साथ घटित होती है यहाँ पर। तो अच्छा, तो अप्रोक्स मान लीजिए 200 मीटर के लगभग लोग अफेक्टेड हो सकते हैं। इसमें जान भी जा सकती है? नहीं, जान का कोई इतना बड़ा खतरा नहीं है। अगर हम पहले से ही अलर्ट रहेंगे चीज़ों को लेके तो जान जाने की संभावना नहीं है। पहले भी हुई थी जब कंपनी स्थापित हुई थी यहाँ पे। ये 2012 में एक बार और इस तरह से स्टेट लेवल पे एक मॉक ड्रिल पहले भी हो चुकी है। ठीक, थैंक यू। सर मेरा नाम पवन शर्मा है। शर्मा जी किस पद पे हैं? सर मैं यहाँ पर जो सेकंड अफसर के पद पर हूँ सेलाकुई में। अच्छा, ये बताए कि सेलाकुई में आज जो है आपकी तरफ से जो मॉक ड्रिल हुआ है, सेलाकुई को ही क्यों चुना गया? सेलाकुई में दरअसल यहाँ पे एक प्लांट है, बहुत बड़ी प्लांट है। उसमें जो है ऑक्सीजन और नाइट्रोजन गैस बनती है। वो जो ऑक्सीजन गैस जो मेडिकल ऑक्सीजन होती है वो बनती है, नाइट्रोजन बनती है, और इसमें कभी भी दुर्घटना हो सकती है, इसलिए इसको ही चुना गया है। मतलब ऐसा क्यों? इससे मतलब क्या खतरा पैदा हो सकता है? मतलब इससे कभी भी जैसे रिसाव हो जाएगा इसमें, तो इससे बहुत बड़ा खतरा हो सकता है। भोपाल की 83 की दोबारा पुनरावृत्ति हो सकती है। किस प्रकार की मॉक ड्रिल किया आपने? हम लोगों ने जब मॉक ड्रिल की सूचना प्राप्त हुई कंट्रोल रूम से, कंट्रोल रूम की सूचना प्राप्त पर यहाँ पर जो फायर सर्विस की यूनिट
फायर सर्विस की टीम गई उसको गैस को ठंडा करने के लिए। हमारी गाड़ियों द्वारा जो है ना वो उस पर पानी फेंकेगा जिससे गैस ठंडी हो जाए, निष्क्रिय हो जाए। और उसके साथ साथ एम्बुलेंस थी हमारी, एम्बुलेंस हमारी पुलिस की भी थी, हमारे एसडीएम साहब, हमारे तहसीलदार साहब सब लोग मौजूद थे, स्थानीय पुलिस थी, मेडिकल थी, वायरलेस थे, सभी लोगों ने मिलकर उसको जो है ना उसको राहत दी गई। और उसमें जो कैजुअलिटी का डेमो दिया गया, कैजुअलिटी को निकाला गया, उनको जो है स्थानीय चिकित्सालय में उनकी भेजा गया। अच्छा ये बताइए कि पहली बार हुआ ये? नहीं, ये इससे पहले 2012 में भी हुआ है एक बार मॉक ड्रिल। ये हम लोग जो है ना जनता को अवेयरनेस के लिए ये मॉक ड्रिल करते रहते हैं। ठीक, थैंक यू।